गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हाउ टू एवरीथिंग। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं स्मार्ट वॉच। तो दोस्तों इस पे वैसे कुछ लिखा हुआ तो नहीं है, लेकिन ये थोड़ी सी वॉच के बारे में है। तो ये आपको रेड पर्पल ब्लू ग्रीन ब्लैक में मिल जाती है। तो ये स्पेसिफिकेशन है इसकी। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों ये है मेरी एंड्रॉयड वॉच, जो ऑनलाइन भी आप बुक कर सकते हैं। तो ये स्टार्ट नहीं हो रही क्योंकि ये न्यू आई है अभी, तो इसकी चार्जिंग भी नहीं हुई। तो इसको पहले चार्ज हम कर लेते हैं। सो दोस्तों ये मैं एक चार्जर लेके आया हूँ। इस पे यहाँ पे 5.1 वाला है। तो यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर देते हैं इस तरह से। एक मिनट, इस तरफ ये और लगा देता हूँ। ये मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ये तकरीबन चार्जिंग हो चुकी है इसकी। तो इसको उतार लेते हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये टाइम सेटअप हो चुका है। मैंने इसका सेटअप कर लिया है। तो इसमें स्टेप भी है, लोकेशन, और ये इसका है ब्लड प्रेशर चेक, और ये ब्लड ऑक्सीजन, और ये है हार्ट बीट टेस्टर। उसके बाद ये है स्पोर्ट। इसमें स्पोर्ट, इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तब ये ओपन होगी। मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें है स्टेप है, इसके बाद ये स्किप है, ये सेटअप है। ये सेट हो चुका है। एक मिनट, तो आगे आपको बताते हैं। ये मोर है, इसमें सेटिंग में जाते हैं। ये कैमरा आ गया, और ये लुकिंग फॉर, ये मोबाइल डिवाइस को ढूंढने के लिए। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। एक लिंक मैं आपको शेयर कर दूँगा जो मैं इस डिवाइस को कनेक्ट करके दिखाऊंगा मोबाइल के साथ। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। थैंक यू।